रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आतब लारा और आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल स्मार्ट फार्मिंग में आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। आज का हमारा टॉपिक है फार्मिंग में चराई ज़रूरी है या नहीं, गोट फार्मिंग में। तो वीडियो के टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बाद जो साथ बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ। हमारा टॉपिक है कि चराई ज़रूरी है या नहीं। तो आपको चराई के फ़ायदे भी बताऊंगा और ये भी बताऊंगा चराई ज़रूरी है कि फार्मिंग में चराई 100% ज़रूरी है। गोट फार्मिंग में चराई बिल्कुल ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? एक तो बकरियों या बकरों की ग्रोथ अच्छी होती है चराई की वजह से, क्योंकि ये एक ऐसा जानवर है जो कि चल फिर कर बहुत खुश रहता है और इसको चराई के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। अगर आपने शहर में या घर में एक दो बकरियां रखी है तो फिर आपके लिए चराई बिल्कुल भी नहीं ज़रूरी। आप कोशिश करें अगर उनको थोड़ा बहुत ही चराई करवाने की तो करवा सकते हैं, अगर नहीं तो वैसे अगर आपने 5, 10, 15, 20 बकरियां रखी हुई है तो फार्मिंग में चराई 100% ज़रूरी है। क्योंकि ज़्यादा बकरियां होंगी वो बाहर जाएंगी, घूम कर आएंगी, थोड़ा सा चल फिर कर आएंगी। लाजमी नहीं बाहर कोई चीज़ है तो आप चराई करवाने जाएँ, कुछ भी नहीं है। आप दोपहर को 2 घंटे या 3 घंटे इनको ले जाएँ, उससे इनकी एक तो ग्रोथ अच्छी रहती है और दूसरा इनमें कोई बीमारियां बहुत कम आती है। बाहर चराई के लिए जब भी ये बकरियां जाएंगी बाहर कोई भी चीज़ मिल सकती हैं, जड़ी बूटियाँ, ऐसी बहुत सारी जड़ी बूटियाँ जो 100 बीमारियों का इलाज है। एंटीबायोटिक है, जो भी जड़ी बूटी है वो एंटीबायोटिक ज़रूर है। जब ये बाहर जाएंगी ऐसी चीज़ें खाएंगी तो इनकी सेहत बिल्कुल ठीक रहेगी। अब मैं आपको एक छोटा सा किस्सा बता देता हूँ अपनी फार्मिंग का, जो मैंने सीखा है। मैं चराई नहीं करवाता था बकरियों को, बिल्कुल मेरे घर पर मेरे फार्म पर ही थी और मैं बकरियां मेरी क्रॉस भी नहीं हो रही थी। ऐसे बहुत सारे मसले आ रहे थे, काफ़ी ज़्यादा मसले। मेरे पास अपनी ज़मीन थी, जैंतर काश्त किया हुआ था गर्मी में। मैंने चराई करवानी शुरू कर दी, सिर्फ 20 से 25 दिन चराई करवाई और मेरी बकरियां सारियां हीट पर आ गई हैं। अच्छी इन्होंने खाना खाया घर में। मैं इनको जितना मर्ज़ी जंतर डाल देता था, ये उतना पेट भर कर नहीं खाती थी जितना वो बाहर जाकर खाती थी। 20 से 25 दिन में मेरी ये बकरियां सारियां क्रॉस हो गई और बहुत जल्दी क्रॉस हो गई। जो पहले मेरी गलती थी, मैं इनको नहीं चराई करवा रहा था। अगर मैं पहले इसको चराई करवाता तो ये मसला भी नहीं आना था। मेरी बकरियां पहले बहुत ज़्यादा क्रॉस, फिर मैंने जब भी ये जंतर ख़त्म हो गया फिर मैंने इसकी चराई रोक दी, बस घर पे ही बंद। मैं कुर्बानी के लिए बकरे ले आया। बकरे लेकर आने के बाद मसला क्या बना, कुछ दिन गुजरे, इनमें कोई बीमारी आ गई। आज एक बीमार, कल को दूसरा बीमार, तीसरा बीमार, इसी तरह बहुत ज़्यादा बीमार होने लगे जी। इसी तरह फिर मेरे साथ हुआ कि बकरों में रोज़ाना कोई ना कोई मसला आ जाता था। कभी बकरे बीमार, कभी कुछ, बहुत ज़्यादा। मैं तकरीबन 10-15 दिन मेरे ऐसे गुजरे कि बहुत ही ज़्यादा मुश्किल थे फार्मिंग में। वही 10-15 दिन मेरे इतने मुश्किल कि आज सुबह एक बीमार, शाम को दूसरा बीमार। तो मुझे किसी ने मशवरा दिया दोबारा इनको कम से कम डेली 1-2 घंटा चराई करवाओ तो आपके बकरे से। तो तकरीबन मैंने 3 से 4 दिन चराई करवाई है और माशाल्लाह से मुझे नहीं पता उस दिन के बाद कि ये छोटा मोटा मसला जो बुखार या ऐसा कोई मसला नहीं आया, क्योंकि ये बाहर गए हैं, इन्होंने खुद चारा तलाश किया है, जड़ी बूटियां खाई हैं तो खुद ब खुद ठीक हो गए। छोटा मोटा मसला अल्लाह ताला के फजलो करम से नहीं आया। मैंने चराई को इसलिए बहुत ज़रूरी समझा अपने फार्मिंग में। चराई को, मेरे पास चारा भी है, अपनी ज़मीन भी है, सब कुछ है, लेकिन बाहर मैं चराई किस जगह करवाता हूँ? जो बाहर होते हैं नहर के साथ, नहरी इलाका होता है, वो नहर के साथ साथ बहुत ज़्यादा दरख्त होते हैं, जड़ी बूटियाँ होती हैं, वहाँ भी चराई करवा सकते हैं। मेरे पास जो बकाया जिसे बोलते हैं, सरकारी ज़मीन में बोलते हैं, वो भी बहुत बड़े हैं, चरागाह भी उसे बोलते हैं, वहाँ इसको चराई करवाइए। डेली 1-2 घंटा चराई करवाना मैं ज़रूरी समझ। ये तो मेरा प्रॉपर नहीं है कि सिर्फ चराई पर, या चराई पर बिल्कुल भी नहीं है। वैसे मेरे घर में चारा इनको डाला हुआ है। अब तकरीबन आप देख रहे हैं सुबह का टाइम है, तकरीबन 10 बजे का।
ये चारा खाएंगी तकरीबन 11 से 12 बजे ये बाहर चली जाएंगी और 2 बजे शाम को चारे के टाइम फिर आ जाएंगी। चाहे ये बाहर जाकर सर्दियों में बैठी क्यों ना रहे, मुझे नहीं है, मैंने भी सिर्फ इनको बेचना ज़रूरी है। हाँ, अगर कोई मौसम है ख़राब है, बारिश है, कोई भी ऐसा मसला है तो फिर मैं इनको बिल्कुल भी नहीं बेचता, क्योंकि हमारा तो चराई तो मकसद तो नहीं है, हमारा तो सिर्फ वैसे यह है कि इसमें हमारे बकरियों की सेहत अच्छी रहती है, इसलिए मैं चराई करवाता हूँ इसको। मैंने देख लो घर में भी इनको दरख्त डाला हुआ है। अब तो खैर सर्दी की वजह से दूसरे दरख्तों पर इतने पत्ते नहीं हैं, सिर्फ जामुन पर या जामुन या सिंबल वो मैंने इनको डालने होते हैं। और चराई को मैंने एक ज़रूरी जो समझा, जो कि फार्मिंग के लिए बेस्ट। अगर आप सेलिंग का काम करते हैं कि बकरियां लेते हैं सेल करते हैं तो फिर आपके लिए चराई बिल्कुल भी नहीं ज़रूरी, क्योंकि आपने तो रखनी है हफ्ता, 10 दिन, 15 दिन, ज़्यादा से ज़्यादा 1 माह। अगर ज़्यादा देर के लिए रखनी है तो फिर फार्मिंग में चराई ज़रूरी है। तो आप कोशिश करें अपनी बकरियों को चराई करवाएं। अगर आप शहर में रहते हैं तो आपने गोट फार्मिंग का शुरू किया है तो फिर भी आप ऐसी जगह ढूंढ लें, कोई ग्राउंड वगैरह जहाँ कुछ भी ना मिले खाने को, सिर्फ चक्का लगाकर बकरियां उससे थोड़ी खुल जाती हैं, आपकी बकरियां सेहतमंद रहती हैं। आप कोशिश करें चराई की, मेरा तो यही आप दोस्तों से मशवरा है। और आपको अब जानवर दिखा रहा हूँ माशाल्लाह से कितने एक्टिव हैं, ये एक बार आप सारे जानवर देख लें। ये देख लीजिए आपने जानवर, इसलिए मैं चराई को बहुत ज़रूरी समझता हूँ। तो अगर जो दोस्त नहीं करवाना चाहता वो उसका ज़हन होगा, मेरे ज़हन के मुताबिक आपको चराई ज़रूरी है। इनको दरख्त वगैरह जिसे हम लांगी वगैरह भी बोलते हैं वो भी ज़रूर डालें, उससे इनके एक तो मुंह का मसला नहीं बनता और दूसरे भी बहुत सारे मसलों से, बीमारियों से ये अब मैंने आपको बताया चराई ज़रूरी ठीक है नहीं। चराई के फ़ौरन बाद आप जब भी इन्हें घर लेकर आएँ तो इनको पानी ज़रूर दें, चाहे सर्दी है चाहे गर्मी। उससे ये होता है कि ये पानी भी अच्छी तरह पीते हैं। सर्दियों में बहुत ज़्यादा मसला आता है कि बकरियां या बच्चे पानी नहीं पीते, बकरियां, बकरे या इनके बच्चे। चराई के फ़ौरन बाद आकर ये पानी भी अच्छी तरह पिएंगे। और असल सर्दियों में जो बकरे ग्रोथ नहीं कर रहे वो मसला यही होता है कि बकरे पानी नहीं पीते। जब आपके चराई के बाद लेकर आएंगे तो बकरे थोड़ा बहुत पानी पिएंगे, उससे बकरे ग्रोथ भी सही करेंगे। ज़्यादा पानी तो नहीं मैं कह सकता, सिर्फ थोड़ा सा पी लें। जो बकरों या बकरियों के लिए पानी बहुत ज़रूरी है। ये आप घर पर इन्हें रख लें सर्दियों में, ये आपकी बकरियां या बकरियां पानी पिएं, पानी के पास भी नहीं जाएंगे। जब आप चराई करवाएंगे तो ये पानी के पास ज़रूर जाएंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही है, आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है मुझे इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह ताला मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।